छोटे बच्चों में हमें अक्सर देखने को मिलता है, उनको जल्दी जल्दी खांसी रहती है। ये एक नॉर्मल पोजीशन नहीं है, इसमें डस्ट एलर्जी भी हो सकती है। और बच्चा अगर ज़्यादातर एसी में रहता है या मोबाइल का यूज़ करता है तो उसके लंग्स वीक हो सकते हैं। इसके साथ बच्चे को जो प्रॉब्लम होती है, रात में रनिंग नोज होना, उसको सांस लेने में दिक्कत होना या बार बार खांसना, सोने में दिक्कत होना, ये सब दिक्कतें सामने आती हैं। ज़रूरी है उसको फ्रेश एयर दें, बाहर की हवा दें, साथ साथ हफ्ते में 2 से 3 बार स्टीम दें और थोड़ा गुनगुने पानी का यूज़ करें। धन्यवाद।